तो व्हाट इज़ अप गाइस, क्या हाल चाल है आपके। आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल इन शॉर्ट टिप्स में स्वागत करते हैं। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं अमेज़ॉन के बेस्ट सेलर कीबोर्ड Zebronic ZEB KM2100 कीबोर्ड्स। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए इसकी अनबॉक्सिंग और साथ ही इसकी टेस्टिंग भी कर लेते हैं। तो ये हमारा कीबोर्ड कुछ इस तरह का आपको ये जैसा दिख रहा है इसमें है वैसा मिला हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें कुछ इसके बारे में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। ये इसका 12 डेडिकेटेड हॉटकीज इसमें आपको मिलेंगी और यहाँ मॉड्यूलर डिज़ाइन है इसका और विद रुपए की के साथ ही आता है। यहाँ आप देख सकते हैं रुपए की भी लिखा हुआ है आपको इसमें मिलेगी। अब बात करते हैं इसके पीछे क्या क्या फीचर्स इसके दिए हुए हैं। तो यहाँ आपको इसमें देख सकते हैं कुछ फीचर्स दिए हुए हैं जो कम लिखे हुए हैं। USB कीबोर्ड है, 12 डेडिकेटेड हॉटकीज हैं, कंफर्टेबल और साइलेंट है, UV कोटेड कीज़ हैं, फालतू इन्फॉर्मेशन है लेकिन पढ़ देते हैं आपके लिए। तो इसका इंटरफेस USB है। टोटल नंबर ऑफ कीज़ इसमें 114 है। टोटल नंबर ऑफ मल्टीमीडिया कीज़ 12 आपको इसमें देखने को मिलेगी और केबल लेंथ इसकी 1.2 मीटर्स है और इसका वेट 366 ग्राम है जो कि काफ़ी हल्का अभी तो महसूस हो रहा है। और यहाँ उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन है और यहाँ आपको इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि कैसे आप कीबोर्ड के लेआउट में रूपी फ़ंड को इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ से आपको फ़ाइल एक्सट्रैक्ट करनी है जिससे आपकी रुपए की कीबोर्ड फ़ंड इंस्टॉल हो जाएगा आपके पीसी में, या आप जहाँ करना चाहें वहाँ कर सकते हैं। और यहाँ आपको इसका प्राइस देख सकते हैं, MRP 399 लिखा हुआ है। तो हमें ये मिला था 375 रुपीज़ का। तो इसका प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, वो आप इसकी साइट पे ही जाके आपको पता चलेगा इसका प्राइस क्या चल रहा है इस टाइम। और आप चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इसकी। तो हमने बाकी फालतू चीज़ें इसकी फेंक दी हैं, जो मेन चीज़ें वो रख रखी हैं। तो हमारा कीबोर्ड अब अनबॉक्स हो चुका है। तो ये फालतू की पन्नी फेंको। तो ये आपको देख सकते हैं इसकी वायर काफ़ी लंबी है, 1.2 मीटर्स है जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, उस हिसाब से सही है, लंबी है, देख सकते हैं आप काफ़ी लंबी है। और अब हमारे कीबोर्ड की बात करते हैं। तो यहाँ जैसा कि आपने इसमें पढ़ा था 12 डेडिकेटेड हॉट कीज़ यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगी जो काफ़ी सही है। आपके शॉर्टकट कीज़ भी कह सकते हैं, इनसे आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए है, ब्राइटनेस बढ़ाने के लिए भी है, म्यूज़िक प्ले और पॉज करने के लिए भी है, मेल, होम, बाकी सारे बटनें दी हुई हैं हमें यहाँ। और जैसा कि आपने उसमें देखा था कि इसमें रुपए की का भी ऑप्शन है जो आपको बहुत से कीबोर्ड्स में देखने को नहीं मिलता, वो इसमें है, आपको मिल रहा है। तो जो भी रुपए कीज़ का यूज़ होता है आजकल बहुत होने लगा है, तो ये इसमें मिला हुआ ये इसकी खासियत है जो आपको काफ़ी सही दिख रहा है इसमें। और इस कीबोर्ड का साइज़ की बात करें तो काफ़ी सही है, कम स्पेस खाता है और ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता। और यहाँ हमें 3 इंडिकेटर इसके दिख रहे हैं। कैप्स लॉक इंडिकेटर है, नम लॉक इंडिकेटर है और स्क्रॉल इंडिकेटर दिए हुए हैं। लॉक कर सकते हैं यहाँ से, जो आपको इंडिकेट करेंगे जब भी आप कैप्स लॉक चालू करेंगे तो यहाँ जलेगा, और स्क्रॉल लॉक लगाएंगे तो यहाँ आपको इंडिकेटर उसका दिख जाएगा। और कीज़ ठीक ही हैं जैसा बताया उस हिसाब से, साइलेंट तो उतना नहीं है, जो बाकी कीबोर्ड में जितनी नॉइज़ होती है उतनी इसमें भी है। और UV के कोटेड होने की वजह से आपके जो ये नंबर्स इस पर लिख रहे हैं और अल्फ़ाबेट हैं वो जल्दी मिटेंगे भी नहीं, जो कि काफ़ी सही है क्योंकि बाकी कीबोर्ड्स में जल्दी मिट जाते हैं। तो गेमिंग कीबोर्ड तो ये नहीं है। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपके लिए कीबोर्ड सही है। आप इसमें अपनी टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं इससे। और ये पीछे हमें इसके 2 देख सकते हैं स्टैंड देखने को मिलते हैं जिससे आप इसकी थोड़ी हाइट बढ़ा पाएंगे और आसानी से थोड़ा इसको अप कर पाएंगे यहाँ से, फिर आसानी से इसको आप टाइप भी कर पाएंगे। तो इसका यही यूज़ है, आप बस इसका स्टैंड करके थोड़ा अप कर देंगे इसको और यहाँ से वापस इसको क्लोज़ कर देंगे। तो ये अभी प्लास्टिक के हैं, ज़्यादा वैसे नहीं है, तो इसको संभाल के बंद और ओपन करिएगा। और मैं आपको इसकी टेस्टिंग करके अब अपने पीसी में कनेक्ट करके दिखा देता हूँ।
तो हमने अब अपने इस कीबोर्ड को कनेक्ट कर दिया है अपने पीसी से। तो हम अब अपनी कुछ टाइपिंग स्किल्स आपको दिखाना चाहेंगे और इसकी थोड़ी टेस्टिंग करते हैं। और ये थोड़ी वायरिंग हो जाती है यार, बहुत वायर है। तो अब करते हैं अपना नोटपैड यहाँ से ओपन। यहाँ से हम नोटपैड को ओपन कर लेते हैं। तो अब यहाँ हमें टाइप कर लेते हैं, कुछ टाइपिंग चेक करते हैं। हमारी टाइपिंग स्किल्स वैसे उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन चेक करने में रहता है। तो हमें इतनी इंग्लिश आती थी, हमने उतनी इंग्लिश लिख दी है। तो अगर आपको यार वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना ज़रूर। तो और यहाँ हम देख सकते हैं हमारी शॉर्ट कीज़ भी काफ़ी सही काम करती हैं। यहाँ कैप्स लॉक में आपको देख लेंगे अभी नम लॉक का इंडिकेटर चालू है, और यहाँ हम कैप्स लॉक पे दबाते हैं तो ये आप देख सकते हैं कैप्स लॉक भी चालू हो गया, उसका इंडिकेटर भी। यहाँ स्क्रॉल लॉक भी आप चालू कर सकते हैं, तो देख सकते हैं तीनों का इंडिकेटर कुछ इस तरह का आपको इसमें देखने को मिलेगा। अब इसको बंद करते हैं। तो काफ़ी लाइट वेट है और ज़्यादा जगह भी नहीं खेलता। तो अगर आपका किसी वजह से कीबोर्ड काम ना करे तो आप इस कीबोर्ड में पैसा अपना लगा सकते हैं, क्योंकि ये ठीक है, अच्छा और सस्ता आपको कीबोर्ड, और काफ़ी हल्का भी है, और इसकी शॉर्ट कीज़ भी कमाल है। ज़्यादातर कीबोर्ड्स में सिर्फ इतनी की होती हैं 114 ही, लेकिन इसमें आपको अलग से 12 मल्टीमीडिया कीज़ आपको मिल जाएंगी, जो कि काफ़ी सही है और किफ़ायती भी है आपके लिए। और यहाँ पीछे से आप इसको देख ही सकें, दिखाई दिया है। तो हमने टाइपिंग स्किल भी अपनी दिखाई दी है, कितनी बढ़िया हमने टाइपिंग कर दी है। तो अगर आप टाइपिंग स्पीड के लिए भी लेना चाहते हैं तो सही है। और यहाँ थोड़ा ये नॉइज़ करता है, लेकिन ठीक है, इस प्राइस में आपको और क्या मिलेगा। गेमिंग के लिए अगर आप इसको सोच रहे हो तो आप इससे गेमिंग तो नहीं कर पाओगे भाई, क्योंकि गेमिंग के लिए इसका है बढ़िया कीबोर्ड, एक ज़ेब्रॉनिक्स का ट्रांसफार्मर, वो काफ़ी बढ़िया है गेमिंग के लिए। उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो उसको परचेज़ कर सकते हैं। और साथ ही अगर आप इसको भी परचेज़ करना चाहें तो इसकी भी मैं लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो काफ़ी सही है, अगर आप टाइपिंग के लिए लेना चाहें टाइपिंग के लिए ले सकते हैं। और ये OTG भी सपोर्ट करता है, तो आप फ़ोन में भी टाइपिंग कर सकते हैं। बहुत लोगों के पास यार PC नहीं होता है, पता है मेरे को, तो फ़ोन में भी इसको OTG से कनेक्ट करके आसानी से यूज़ कर पाएंगे। तो यही थी इसकी थोड़ी खूबियाँ और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी यार। अच्छी लगी होगी तो यार तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।